देखिए, यह क्वेश्चन रीजनिंग के मिसिंग नंबर का है। इस क्वेश्चन में इस प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पे कौन सा संख्या आएगा वो इन 4 ऑप्शनों में से चूज करना है और एक सही लॉजिक लगाना है। तो इसमें कौन सा लॉजिक लगेगा ये मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। देखिए, इसमें जो लॉजिक लगेगा वह कॉलम वाइज लगेगा, यानी ऊपर से नीचे की ओर लॉजिक लगेगा। देखिए, अगर 18 में से 12 को घटा दे तो आ जाएगा 6 और 6 का स्क्वायर कर दे तो आ जाएगा 36। इसी प्रकार 11 में से 13 को घटाएंगे तो आएगा -2 और -2 का स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा कितना 4। इसी प्रकार 19 में से 16 को घटाएंगे तो आ जाएगा कितना 3 आ जाएगा और 3 का स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा 9। तो इसका आंसर हो जाएगा 9।